नमस्कार, मैं अजीत आप सभी का स्वागत करता हूं और आप देख रहे हैं गैजेट फ्रीक। तो फाइनली काफी समय के बाद मैं कोई प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग कर रहा हूं। काफी टाइम हो गया था, मैं एक्चुअली था भी नहीं अहमदाबाद में, तो इसके वजह से मैं काफी सारी वीडियोस आपको नहीं दे पाया। कुछ ब्लॉग्स देने की कोशिश की, तो उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। और आज हम फाइनली एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और इसका आपको एक फुल एंड फाइनल रिव्यू भी देंगे हम। पहले हम देख लेंगे कि इनसाइड द बॉक्स हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो आज हम फाइनली मल्टीमीडिया साउंड बार है, ये वंडर बार मॉडल है ज़िब्रॉनिक्स की तरफ से। आप ये देख सकते हैं पैकेजिंग, ज़िब्रॉनिक्स ऑलवेज अहेड। और यहाँ पे ये कुछ आपको साउंड बार इस तरह का आपको दिखता है। और ये साउंड बार के बारे में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बेस्ट मल्टीमीडिया स्पीकर ब्रांड 2016 का अवार्ड मिल चुका है और बेस्ट स्पीकर ब्रांड 2015 का भी अवार्ड मिल चुका है। तो काफी अच्छा ये प्रोडक्ट है। मैंने इसको ऑलरेडी क्वालिटी टेस्ट करने के लिए मैंने इसे खोल करके मैंने यूज किया और मुझे साउंड डिसेंट लगा। डेफिनेटली आप 5.1 या फिर 2.1 जो इंटेक्स के आते हैं और भी दूसरे ब्रांड्स के भी आते हैं, तो वैसे वूफर वाली क्वालिटी तो आप उम्मीद ना करें इससे। साउंड बार एक आपको डिसेंट क्वालिटी देता है जिसमें एक प्रॉपर आपको एक साउंड मिलता है, जहां पे आपको एक बेस का भी फील मिलता है और साउंड काफी क्लियर है। तो वैसा कुछ है। आप कमेंट में बता सकते हैं साउंड सुनने के बाद कि आपको कैसा इसका क्वालिटी लगा। अगर हम इसकी बात करें तो इसमें वॉल माउंट आपको दिख जाता है, एफएम दिख जाता है, ब्लूटूथ, ऑक्स और ईयरफोन कनेक्टिविटी भी इसमें आपको देखने को मिलता है। यहाँ पीछे ज़िब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग और यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही दिया गया है। अगर यहाँ पे मैं आपको पढ़ाना चाहूं तो यहाँ पे काफी सारे डिटेल्स दिए गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पेसिफिकेशन इसका दिया गया है 5 वॉट इंटू 2, मतलब 5 वॉट के 2 स्पीकर है। और इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पॉज करके पढ़ सकते हैं। यहाँ पे जो आपको पैकेज के इनसाइड मिलता है, एक साउंड बार मिलता है, रिमोट कंट्रोल मिलता है और स्टीरियो टू स्टीरियो केबल मिलता है, यूएसबी पावर केबल मिलता है और एक यूजर मैनुअल मिलता है। फीचर्स में है ब्लूटूथ फंक्शन, वॉल माउंटेबल, बिल्ट इन एफएम, ऑक्सीबल इनपुट, ईयरफोन कनेक्टिविटी। तो ऐसा कुछ इसमें है। चलिए हम फटाफट इसे खोलते हैं और डब्बे के बाहर निकालते हैं, क्योंकि इस काफी बड़ा है। पीछे की तरफ देख सकते हैं ऐसा कुछ इमेज दिया गया है। तो चलिए इसे हम अनबॉक्स करते हैं और निकाल करके आपको फिर बताते हैं। तो डब्बा यहाँ पे खुल चुका है और कुछ ऐसा आपको दिखता है यहाँ पे पैकेजिंग। और मैंने ऑलरेडी क्वालिटी टेस्ट के लिए सारा कुछ निकाला क्योंकि इसमें केबल्स और वायर्स थे। तो चलिए इसे साउंड साइड कर लेते हैं। और फिर मल्टीमीडिया साउंड बार, वंडर बार, यहाँ देख सकते हैं ज़िब्रॉनिक्स यूजर मैनुअल है। यूजर मैनुअल को आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ना चाहते हैं तो फिर साइड कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर यहाँ पे ज़िब्रॉनिक्स का साउंड बार आपको कुछ ऐसा दिख जाता है। पैकेजिंग अच्छी है, मुझे ठीक ठाक लगा। और अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसका। इसकी प्राइसिंग वेरी करती है थोड़ी, 1300 रुपए से 1500 रुपए तक की इसकी प्राइसिंग आपको पड़ सकती है। लेकिन प्राइसिंग के हिसाब से अगर मैं बोलूं तो डेफिनेटली वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है ये, ऐसा कुछ भी खराब नहीं है। यहाँ पे आपको एक रिमोट देखने को मिलता है। रिमोट में आपको यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे फीचर्स आपको दिख जाते हैं और इसमें ऑलरेडी आपको एक बैटरी इंक्लूडेड इसमें मिलता है, जो कि बैटरी अंदर लगा हुआ है। तो इसे भी साइड कर लें। आपको यहाँ पे 3.5 mm टू 3.5 mm स्टीरियो केबल मिल जाता है। तो ये मुझे काफी अच्छा लगा। अगर आप केबल के थ्रू यूज करना चाहते हैं मोबाइल फोन्स के साथ कनेक्ट करके, या फिर अपने टीवी या फिर कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। इसे कनेक्ट करने के टीवी के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो टीवी में जो आउटपुट हेडफोन का रहता है ऑप्शन, वहां पे इसे लगाएं और साउंड बार में लगा दें। तो साउंड बार में जैसे लगाएंगे तो कनेक्ट हो जाएगा। तो ये मुझे अच्छा लगा। लेकिन साउंड क्वालिटी आपको केबल में अच्छी मिलेगी ब्लूटूथ के मुकाबले। एक यहाँ पर आपको चार्जिंग केबल जैसा कुछ दिखता है यहाँ पे, लेकिन इसमें बैटरी आती नहीं है, ये एक्चुअली एडेप्टर है। आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के यूएसबी केबल के साथ या फिर कोई भी मोबाइल चार्जर के साथ आप इसे पावर सप्लाई दे सकते हैं। अफसोस की बात यह है कि इसमें आपको कोई भी ऐसा चार्जिंग पोर्ट वाला जो एडेप्टर होता है, वो एडेप्टर आपको नहीं दिया जाता है कंपनी की तरफ से। जबकि इस प्रोडक्ट में आपको डेफिनेटली एक पावर सप्लाई की जरूरत पड़ेगी, कि बिना पावर सप्लाई का ये चलने वाला नहीं है। उसके बावजूद भी कंपनी ने यहाँ पर नहीं दिया एडेप्टर। कोई बात नहीं, हम अपने मोबाइल चार्जर के साथ इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा साउंड बार ज़िब्रॉनिक्स का, ज़िब्रॉनिक्स की तरफ से। और मैं इसे यहाँ देख सकते हैं, यहाँ स्पीकर मिलता है आपको। यहाँ पे छोटे सबवूफर्स आपको दिख जाते हैं, सबवूफर्स या फिर यहाँ पे इसे पंचिन भी कहा जाता है। बहुत सारे अलग अलग नाम है टेक्निकली, तो उसके हिसाब से आप इसे कह सकते हैं। यहाँ पे 2 आपको मिल जाते हैं और यहाँ पर भी एक स्टीरियो स्पीकर आपको, स्टीरियो स्पीकर आपको इसमें मिलता है। साउंड क्वालिटी इसमें आपको कैसी मिलेगी वो भी मैं आपको प्ले करके बताऊंगा। यहाँ पीछे में आपको रबर ग्रिप दिख जाता है। तो रबर ग्रिप होने की वजह से अगर आप इसे रखते हैं टेबल पे तो ये हिलता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। अगर हम इधर साइड की बात करें तो यहाँ आपको कुछ नहीं दिखता है। और इस तरफ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको एक वॉल्यूम बटन दिख जाता है, जो कि काफी स्टाइलिश है और काफी अच्छा मुझे लगा। और यहाँ पे एक रिंग आपको दिखता है जिसमें आपको मल्टी कलर्स, यहाँ पे अलग अलग कलर देखने को मिलते हैं। पीछे की तरफ अगर हम बात करें तो पीछे की तरफ यहाँ पे आपको दिख जाता है पावर सोर्स, जो कि आपको ये केबल
जो मैंने बताया इसमें आपको कनेक्ट करना होता है। ओके, और यहाँ पे लाइन इन है। लाइन इन ये होता है जैसे कि आप अपने स्मार्टफोन के साथ बजाना चाहते हैं, इसमें कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आप इसे यहाँ पे कनेक्ट कर दें, या फिर इसे जिसे भी लगाना चाहते हैं अपने वॉल साइज के हिसाब से यहाँ लगा दें। इसे लगाने के बाद इसे दूसरा छोर आप अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये लाइन इन का काम करता है। और हेडफोन का भी ऑप्शन यहाँ दिखता है। वॉल माउंट करना चाहते हैं तो वॉल माउंट के लिए भी यहाँ पे आपको 2 पिंस दिख जाते हैं। क्वालिटी और बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा है, काफी स्टडी है। प्राइसिंग वाइज मैं डेफिनेटली बोलूंगा कि बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो ये तो रहा ये स्पीकर की अनबॉक्सिंग। अभी चलिए हम इसका एक साउंड टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं कि साउंड क्वालिटी कैसा है। कनेक्टिविटी की अगर मैं बात करूं तो आप सामने आप देख लेंगे कि कनेक्टिविटी में मुझे ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं लगा। कनेक्टिविटी यहाँ पे बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसानी से यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है। तो कनेक्टिंग में भी मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आया। मैंने ऑलमोस्ट 2-3 डिवाइसेस के साथ मैंने कनेक्ट किया और फटाक से कनेक्ट हो गया। चलिए मैं इसे भी यहाँ कनेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए कनेक्ट हो गया, फटाक से कनेक्ट हो जाता है और टिंग टोंग से आपको आवाज भी आएगा कि आपका डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। अभी हम जाते हैं नो कॉपीराइट म्यूजिक में और हम एक प्ले करते हैं। यहाँ पर अगर आप 3.5 mm के साथ कनेक्ट करते हैं तो इसके लिए आपको मोड चेंज करना होगा। यहाँ पे कुछ यूं मोड आप चेंज करेंगे तो ही जाकर के FM mode, AUX mode. It's murder, go crazy, berserker. It's murder, go crazy, berserker. I killed it. It's murder, go crazy. तो डेफिनेटली मैं बोल सकता हूँ कि साउंड क्वालिटी अगर आप ब्लूटूथ से ना चला करके अगर 3.5 mm के साथ कनेक्ट करके चलाते हैं तो साउंड क्वालिटी में यहाँ आसमान जमीन का अंतर है। साउंड क्वालिटी आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ब्लूटूथ वाला अच्छा लगा या फिर 3.5 mm के साथ। खरीदने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में फॉलो करें। बिल्ड क्वालिटी कैसा लगा आपको, डिजाइन कैसा लगा और साउंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो साउंड आपको कैसा लगा आप कमेंट में लिखना ना भूलें। कमेंट में लिखें और ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा। खरीदने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन से फॉलो करें, खरीदें। प्राइसिंग 1300 से 1500 रुपए तक के बीच में होगा। वेबसाइट है, थर्ड पार्टी है, अमेजन का लिंक आपको मैंने दे दिया है। डिलीवरी चार्जेस भी शायद ले सकता है, तो उसके हिसाब से प्राइस देख लें और फिर जाकर के इस प्रोडक्ट को खरीदें। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत अच्छी बात, नहीं किया तो फटाफट कर ले। बने रहे गैजेट फ्रीक के साथ और बोलते रहे जय हिंद, वंदे मातरम।